देखिए, अगर आपको ये सिम्टम्स नज़र आते हैं कि इवनिंग के समय क्या होता है, आपको हल्का सा खांसी स्टार्ट होने लगता है, आपको फीवर सा महसूस होता है, आपके हाथ पैर जो है आपके बिल्कुल गर्म महसूस होने लगते हैं, लेकिन टेम्परेचर आप चेक करते हैं लेकिन टेम्परेचर में आता नहीं है, वो नॉर्मल रहता है। आपका वेट लॉस हो रहा है, आपको भूख नहीं लग रही और आपको काफ़ी ज़्यादा थकावट महसूस हो रही है, आप थोड़ा बहुत वर्क करते हैं तो आप एकदम बैठ जाते हैं। तो आप अपने जो फैमिली डॉक्टर हैं उनसे बात करें, उनसे एडवाइस लें। आप अपने कुछ रूटीन टेस्ट वगैरह कराएँ, चेस्ट एक्स-रे, कुछ ब्लड टेस्ट कराएँ और उसको देखें, डायग्नोज करें। अच्छी बात ये होती है कि अगर नॉर्मल निकलता है, लेकिन क्या होता है कुछ केस में ये हो सकता है कि आपको बड़ी बीमारी की तरफ लेके जा रहा है, हो सकता है आपको टीबी भी हो सकती है, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें।